आज की वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि जो पावर फैक्टर पैनल आता है हम लोग को कैसे बनाते हैं। देखो ये पावर फैक्टर पैनल है पूरा, ये वाला 110 का मीटर है। जो पीएफ मीटर आता है कंट्रोलर, वो पीएफ मीटर है ये अपना 630 का मेन है। यहाँ पे मेन इनकमर आएगा, जो मेन ट्रांसफॉर्मर पावर आता है वो यहाँ पे आएगा। यहाँ से डिवाइस होगा सब में। इधर बस बार लगा होते हैं, मैं बताता हूँ आपको। ये सब बस बार है। देखो ये सिटी कॉइल है, ये सब सिटी कॉइल है। ये वोल्टेज मीटर के लिए सिटी कॉइल है, और दूसरा एक सिटी है, उसमें 2 सिटी है, वो पीएफ के लिए मैं आगे आपको बताऊंगा। ये बस बार है सब। देखो यहाँ पे बस बार जॉइंट हो गया है, फ्यूज बैज है, ऊपर से आया। देखो ये बस बार है, यहाँ पे जॉइंट हो गया है फ्यूज बैज में। दूसरा एक फ्यूज बैज इधर है, ये वाला फ्यूज बैज। यहाँ पे 4 पोल लगा है नीचे। वो तो किसी में पावर ले जाना हो इसीलिए 4 पोल लगाया हुआ है। ये भी बस बार ही है इधर ही। देखो ये सब इसमें पावर गया है। अभी मैं आपको बताऊंगा जो पीएफ मीटर का वायरिंग आता है हम लोग वो कैसे करते हैं। ये 100 का एमसीसी भी है और 50 का कॉन्टेक्टर है, और ये 10 एम्पेयर का सिंगल पोल एमसीबी है। ये इसका कोयल में दिया हुआ है, इधर कोयल आता है जो कॉन्टेक्टर में, उसमें दिया हुआ है। और ये यहाँ से लेके यहाँ पे दिया हुआ है कि मैनुअल में चलाना होता है। इस तरफ ऑटो होता है और इस तरफ मैनुअल होता है। ये मैनुअल है, ये मैनुअल में चलाना होता है तो कभी कभी कोयल में कुछ दिक्कत ना आए इसके लिए। और यहाँ पे न्यूटन दिया हुआ है, और ये इंडिकेटर का है, और ये सप्लाई दिया हुआ है। और यहाँ पे नीचे से सप्लाई आ गया। मैंने जो आपका ये इधर बस बार लगाया हुआ था ना, वहाँ से सप्लाई आ गया है इधर। देखो ये वाला ये मैनुअल है। तो मैनुअल क्या होता है, सब सिलेक्टर में यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे और यहाँ पे सब जगह पे मैनुअल का शेडा लिंक किया होता है। तो लिंक करके हम लोग एक यहाँ पे एमसीबी में देते हैं, ये वाली एमसीबी में। तो नीचे से पावर चला गया उसमें, तो मैनुअल चलेगा ना, इसके लिए। और एक होता है ये 1 नंबर है। देखो ये 1 नंबर है। इधर 2 होगा, दो नंबर है इधर। वो कहाँ से लिया है, ये पीएफ मीटर से लिया है। देखो यहाँ पे 1 2 देखो 1 2 3 4 ऐसा पीएफ मीटर से लिया है। ये कॉमन है, तो कॉमन में कौन सा शेरा दिया हुआ है, लाल, तो उसमें लाल देना होता है। वो लिया है हम लोगों ने यहाँ से एमसीबी से। और एमएल और सीएमसीएल, तो एमएल होता है जो सिटी, वो सिटी पीछे जाता है। जो मैं आप लोगों को बताया नहीं था, यहाँ पे पीले में 2 था एमसी सिटी कोयल, वो उसमें जाता है। और एक दूसरा एक सिटी इधर आता है, सीएल और एमएल, वो सिटी इधर आता है, वो ये वाला सिटी है। और पी और एन, तो वो तो पावर दिया हुआ है हम लोगों ने, न्यूटन दिया हुआ है और फेज दिया हुआ है। तो पीडी में कौन सा लेना है, पी में कौन सा लेना है, येलो वाला लेना है, और कॉमन में लेना है लाल वाला। तो उसके हिसाब से हम लोगों ने यहाँ पे एमसीबी लगा दिया है, और लाल वाला और पीला वाला दे दिया है, और मैनुअल में लिंक कर दिया है लाल का, और न्यूटन दे दिया है। देखो ये सिंगल पोल का एमसीबी इधर लगा दिया है। ये पावर फैक्टर का वायरिंग होता है, यहाँ से ये मीटर स्टार्ट होता है। ये पावर फैक्टर पैनल है पूरा। इधर सब कैपेसिटर आ जाते हैं,
ये पूरा खाली है, इधर कैपेसिटर आ जाते हैं। ये मीटर के द्वारा ही सब काम होता है। ये मीटर ही आपको लोड में आता है, जब सिटी कोयल में लोड पड़ता है, पहले में लोड आया है तो ये मीटर कैपेसिटर लगा देता है, कैपेसिटर ये लगा देता है मीटर, ऑटोमेटिक ही होता है सब। ये पावर फैक्टर है पूरा पैनल। ये पूरा पैनल बना दिया है हम लोगों ने पहले ही। मैं तो वीडियो नहीं बना रहा था, अभी ये वीडियो बता के जो मैन्युअली आता है मैं आपको बता रहा हूँ पूरा अच्छे से। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हो सके उतना शेयर करना कि सब लोग पावर फैक्टर का पैनल सीख पाए। उतना वो इजी है पूरा, इतना ये नहीं है कि पूरा वो हार्ड लगता है। पावर फैक्टर पैनल पूरा इजी है, जो समझ में आ गया तो पूरा इजी है। जैसे हम लोग सिंगल फेज वायरिंग करते हैं, ऐसे ही पावर फैक्टर का वायरिंग होता है, दूसरा कुछ भी नहीं है। देखो ये पूरा पावर फैक्टर पैनल है।